तो सभी को जय श्री राम गाइज। आज हमारे पास आया हुआ था बलिनो, जिसपे कि हमें लगाना था रेटा हॉर्न। तो हमने हॉर्न को फिट किया गाइज। उसके बाद इसका साउंड आपको सुनाते हैं, कुछ इस तरह से आ रहा है। तो आप भी कमेंट में ज़रूर बताएंगे अगर अपने कार या बाइक में हॉर्न लगवाना चाहते हैं तो, या किसी भी तरह का एक्सेसरीज लगवाना चाहते हैं अपने कार या बाइक में, तो विजिट करें छत्रपाल कार श्रृंगार रामानुज नगर।